राजा वहाँ का सोनू शेर मोटा तगड़ा और फुर्तीला। अरे मोटा तगड़ा और फुर्तीला राजा सबका सोनू शेर, राजा सबका सोनू शेर, राजा सबका सोनू शेर। ना कोई झगड़ा ना कोई झंझट, ना हो किसी पे कोई संकट, ना हो किसी पे कोई संकट। हर झगड़े का हल कर देता, आहा हर झगड़े का हल कर देता। चुटकी बजा के सोनू से, चुटकी बजा के सोनू से, चुटकी बजा के सोनू से। दोस्तों का था दोस्त निराला, दुष्टों पे आफत का मटका, दुष्टों पे आफत का मटका। अरे नहीं किसी के गलत काम को, माफी देता सोनू से, नहीं माफी देता सोनू से, नहीं माफी देता सोनू से। लेकिन इस जंगल में सारी खुशियों के साथ ही एक बड़ी भी मुसीबत थी। सोनू शेर अपनी भूख मिटाने के लिए जंगल में घूम घूम कर कई जानवरों को मार देता, जबकि खाता वो एक को ही था। जंगल के सभी जानवर चिंतित हो गए। उन्होंने सोचा इस तरह तो सब मर जाएंगे। और अंत में सबने मिलकर सोनू शेर से बात करने का फैसला किया। क्या इरादा है तुम लोगों का? आज अचानक हमारे पास क्या धरना देने आए हो तुम लोग? नहीं नहीं महाराज, हमारी क्या औकात जो धरना दे, धरना वरना तो आदमी लोग देते हैं। फिर कौन सी मुसीबत आ गई तुम सब पर जो हमारी शांति भंग करने चले आए? ये क्या धक्का मुक्की मचा रखी है यहाँ? मैं हूँ बंदर मस्त कलंदर, उछलू कूदू डाल डाल पर। सोनू महाराज, हम सब आपसे एक बात कहना चाहते हैं। बोलो बोलो, एक नहीं सौ नहीं हजार बातें बोलो, बुद्धिमान बंदर मस्त कलंदर। महाराज, आप रोज अपने खाने के लिए कई जानवरों को मार देते हैं, पर खाते एक ही है। तो इससे क्या दिक्कत है सबको? जंगल हमारा है, मैं चाहे एक जानवर मारूं या दस। जी महाराज, जंगल तो आप ही का है, आप हमारे राजा, हम आपकी प्रजा। दिक्कत बस इतनी सी है कि अगर आप ऐसे ही रोज चार पांच जानवर मारते रहेंगे तो एक दिन पूरा जंगल खाली हो जाएगा, फिर आपको खाना कहाँ से मिलेगा? हाँ, बात तो तेरी ठीक है, लेकिन कोई उपाय सोचा है इसका तूने? ये क्या हो रहा है भाई, फिर वही धक्का मुक्की? नहीं महाराज, सब कुछ ठीक है यहाँ, बस हम चाहते हैं कि आप शिकार की तलाश में इधर उधर ना भटके। तो क्या मैं भूखा मर जाऊं? गुस्सा न हो महाराज, हमने तय किया है कि हम अपने बीच से रोज एक जानवर आपके पास खाने के लिए भेज देंगे। ठीक, मुझे तुम सब की शर्त मंजूर है, लेकिन ये
क्यों? हवा खराब हो गई ना सबकी लेकिन सुनकर, पर तुम लोग घबराओ मत। मैं बस ये कह रहा था कि अगर किसी दिन मेरे पास जानवर नहीं भेजा गया तो उस दिन मैं जितने जानवर मर्जी होगी मार कर खाऊंगा। बोलो मंजूर? जी मंजूर है हमें। सोनू महाराज की जय हो। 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 फिर तो रोज एक जानवर लगा पहुँचने सोनू के पास, लगा पहुँचने सोनू के पास। सभी जानवर सोचा करते, सभी जानवर सोचा करते उनका नंबर ना हो आज। उसी घने जंगल में बच्चों रहता था पिंकू खरगोश, रहता था पिंकू खरगोश, रहता था पिंकू खरगोश। छोटा सा नन्हा सा पिंकू, छोटा सा नन्हा सा पिंकू, सबसे तेज चतुर खरगोश, सबसे तेज चतुर खरगोश, सबसे तेज चतुर खरगोश। कुछ ही दिनों के बाद में बच्चों पिंकू की भी बारी आई, कुछ ही दिनों के बाद में बच्चों पिंकू की भी बारी आई, पिंकू की भी बारी आई, पिंकू की भी बारी आई। कैसे बचूं मैं इस सोनू से? कैसे इसको मैं ही मारूं? कैसे सोनू की चुंगल से जंगल के जीवों को बचाऊं? इसी सोच में उछल कूद कर पिंकू ने कुछ बुद्धि लगाई। उपाय मिल गया उसको, जैसे उसने ऊंची छलांग लगाई। बदतमीज, किस मूर्ख ने तुझे भेजा है इतनी देर में? क्या उसे मालूम नहीं कि मैं भूख से मर रहा हूँ? महाराज, महाराज, जरा मेरी बात तो सुनिए। मुझे कोई बात नहीं सुननी तेरी। मैं पहले तुझे एक बार खाऊंगा जिससे मेरी कुछ भूख मिटे, फिर मैं तुझे दोबारा खाऊंगा क्योंकि तूने आने में देर लगाई, फिर तीसरी बार खाऊंगा क्योंकि तू एकदम पिद्दी जैसा ही क्यों बना, फिर उन सबको खाऊंगा जिन्होंने तुझे यहाँ देर से भेजा। बिल्कुल खाइएगा महाराज, सबको खाइएगा, पर एक बात तो बताइए। पूछ, जल्दी पूछ, क्योंकि मैं तुझे खाने जा रहा हूँ। सोनू महाराज, जब आप मुझे एक बार खा लेंगे तो दोबारा और तिबारा कैसे खाएंगे? मैं तो आपके पेट में ही रहूंगा। ए हाँ, ये तो मैंने भी नहीं सोचा था रे पिंकू। अच्छा ये बता, तू इतनी देर से क्यों आया? महाराज, मैं तो अपने पूरे कुंबे के साथ आ रहा था, पर रास्ते में मुझे एक और शेर मिला और वो कह रहा था इस जंगल का राजा वो है और उसी ने बाकी सारे खरगोशों को भी खा लिया। क्या कहा? जंगल का दूसरा राजा? कहाँ छुपा है वो? चल मुझे दिखा पिंकू। जी महाराज, वो तो ये भी कह रहा था कि आप तो नकली राजा हैं, असली राजा तो वो है। बस बस, अब देर मत कर, मेरा खून खौल रहा है, मुझे जल्दी ले चल वहाँ, मैं उसे मजा चखाता हूँ। चलिए सोनू महाराज, चलिए। तू मुझे कहाँ ले जा रहा है पिंकू? दूसरे शेर के पास महाराज जी। कहीं तू मेरे साथ कुछ धोखा तो नहीं करेगा रे? सोनू, तुझे मुझ पे भरोसा नहीं है? नहीं है, नहीं है। सोनू, तुझे मुझ पे भरोसा नहीं है? नहीं है, नहीं है।
सोनू तू कितना बड़ा है मोटा मोटा, अकल भी है बड़ी मोटी मोटी। सोनू तेरी मुझ पे कितनी दया है दया है। सोनू तू मुझ पे भरोसा नहीं है नहीं है नहीं है। सोनू तू कितना तगड़ा मोटा मोटा, अकल भी है बड़ी मोटी मोटी। सोनू तुझे मुझ पे भरोसा नहीं है नहीं है नहीं है। सोनू तुझे पसंद है सबकी बोटी बोटी, बोटी के संग एक रोटी रोटी, रोटी है कितनी गोल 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 गोल। सोनू तुझे मुझ पे भरोसा नहीं है नहीं है नहीं है। सोनू हम सब है तेरे साथी साथी, हाथी भी तेरा साथी साथी। घोड़े को क्यों तूने छोड़ा छोड़ा, भालू का हाथ क्यों तोड़ा तोड़ा, बंदर को बोला भगोड़ा भगोड़ा। सोनू तुझे मुझ पे भरोसा नहीं है नहीं है नहीं है। सोनू तू सबसे मीठे बोल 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 बोल। सोनू तू सबसे मीठे बोल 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 बोल। सोनू तू सबसे मीठे बोल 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 बोल। सोनू अच्छा अच्छा बंद करो तुम लोग अपना ये नाच गाना, नहीं तो मेरा खौलता खून ठंडा हो जाएगा, फिर उस शेर को मारूंगा कैसे। पिंकू फौरन ले चल तू मुझे उस शेर के पास। जी सोनू महाराज चलिए। पिंकू कहाँ है वो धूर्त शेर, कहीं तूने धोखा तो नहीं दिया मुझे। नहीं महाराज, लगता है वो आपको आता देख इस कुएं में छिप गया है, जरा आप अंदर झांक के तो देखिए। संभाल कर महाराज, यही है वो धूर्त शेर। तो तू है जंगल का राजा, तो तू है जंगल का राजा। हाँ मैं हूँ जंगल का असली राजा, मैं हूँ जंगल का असली राजा। मैं तुझे कच्चा चबा डालूंगा, मैं तुझे कच्चा चबा डालूंगा। ठहर जा, मैं आ रहा हूँ तुझे मजा चखाने। ठहर जा, मैं आ रहा हूँ तुझे मजा चखाने। याहू, मर गया सोनू, मर गया शेर, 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 मर गया देखो सोनू शेर, मर गया देखो सोनू शेर। नहीं किसी का डर अब हमको, नहीं करेगा कोई तंग हमको, नहीं किसी का डर अब हमको, नहीं करेगा कोई तंग हमको, मर गया सोनू, मर गया शेर। देखा बच्चों आप सभी ने क्या हुआ सोनू शेर का हाल, देखा बच्चों आप सभी ने क्या हुआ सोनू शेर का हाल। लालच में पढ़कर सोनू ने, लालच में पढ़कर सोनू ने खुद का कर लिया ऐसा हाल, खुद का कर लिया ऐसा हाल। देखा बच्चों आप सभी ने क्या हुआ सोनू शेर का हाल, देखा बच्चों आप सभी ने क्या हुआ सोनू शेर का हाल। लालच में पढ़कर सोनू ने, लालच में पढ़कर सोनू ने खुद का कर लिया ऐसा हाल, खुद का कर लिया ऐसा हाल। पर छोटे पिंकू ने बच्चों कैसे अपनी बुद्धि लगाई, पर छोटे पिंकू ने बच्चों कैसे अपनी बुद्धि लगाई। सोनू जैसे महाबली से जंगल बर को मुक्ति दिलाई, सोनू जैसे महाबली से जंगल बर को मुक्ति दिलाई। पर छोटे पिंकू ने बच्चों, पर छोटे पिंकू ने बच्चों कैसे अपनी बुद्धि लगाई। सोनू जैसे महाबली से जंगल बर को मुक्ति दिलाई, इसीलिए तुम सब भी बच्चों एक बात की ले लो सीख, इसीलिए तुम सब भी बच्चों एक बात की ले लो सीख।
सभी मुसीबत बाधाओं को, सभी मुसीबत बाधाओं को अपनी बुद्धि से लेना जीत, अपनी बुद्धि से लेना जीत, अपनी बुद्धि से लेना जीत।